पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान की कोठी के मूहरे संगरूर दे विच जिन्ने भी धरने लगे हुए सी सारे धरनाकारियां नूं वीरवार देर रात नूं जबरदस्ती पुलिस दे वलों चुक के बहुत दूर लिजा के छड्या गया। फतेहगढ़ साहिब दे विच छड दिता गया गुरद्वारा साहिब दे बाहर। धरनाकारियां दे विच सिख संगत भी शामिल सी जिन्हां ने पिछले दिन ही श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे लापता पावन 328 सरूपां दे मामले दे विच कोठी दे बाहर धरना गड्डिया सी, पक्का मोर्चा लाया सी। उस दी अगवाई कर रहे भाई बलदेव सिंह वडाला ने पुलिस ते गंभीर इल्जाम लाए ने। गुरबाणी दीआं पोथियां दी बेअदबी दा दोष लाया गया है। बाकी धरनाकारियां ने भी पुलिस ते धमकियां देण दे दोष लाए ने। इस वक्त पुलिस ने इस सारी थां अपने कब्जे दे विच कर लई है। इस थां ते हुण कोई भी नहीं पहुंच सकता। इथे कुल तीन धरने ने जिहड़े उह पक्के तौर ते लगे हुए सी। प्रदर्शनकारियां दे इल्जामां तों बाद संगरूर पुलिस दे डीएसपी अजयपाल सिंह ने सारे दोषां नूं सिरे तों नकार दिता है। उन्हां कहा कि ड्रीमलैंड कलोनी दे वसनीकां दे वल्लों लगातार पुलिस नूं कई शिकायतां कीतियां गईआं सी कि धरनिआं कारण उह खज्जल खुआर हुंदे ने, परेशान हुंदे ने, धरनिआं नूं हटाया जावे। इस करके डीसी दे हुक्मां ते सारी कारवाई कीती गई सी, पर बेअदबी दे दोषां नूं पुलिस ने नकार दिता है। उन्होंने तो इत्थों तक कह दिता कि संगरूर दे जिहड़े एडीसी ते एसडीएम ओ मौके ते पहुंचे पुलिस समेत धरनाकारियां नूं धरने हटाउण लई जदों कहा, कहिंदे उह अपने आप धरने खत्म करके चले गए। टेंट वाले अपना टेंट चुक के लै गए। जबरदस्ती ना किसी नूं हटाया गया, ना किसी नाल कोई बदसलूकी की गई है, जबकि बाकी धरनाकारियां ने यह सारे इल्जाम लाए ने। इस खबर नूं होर विस्थार दे विच वी असीं तुहानूं दस दिंदे आं कि की कुछ होया। मुख्यमंत्री भगवंत मान दी कोठी मूहरे चल रहे पंथक मोर्चे समेत तीन पक्के मोर्चियां ते डटी सिख संगत, संघर्षमई नौजवान ते कुड़ियां, इन्हां नूं वड्डी गिणती दे विच पहुंची पुलिस ने चुक लिया। टेंट पुट दिते अते समान अपने कब्जे विच लै लिया। सिख सद्भावना दल दे मुख सेवादार भाई बलदेव सिंह वडाला समेत सिख संगत, पंजाब पुलिस भर्ती उम्मीदवार 2016, करोना वॉरियर्स लड़कियां समेत सारे प्रदर्शनकारियां नूं ਬਰੀ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜਾਇਆ ਗਿਆ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਰੀਬ 90 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਲਿਜਾ ਕੇ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋਤੀ ਸਰੂਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਕਲੋਨੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਗੇਟ ਮੂਹਰੇ ਸਾਰੀ ਥਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ। ਉੱਥੇ ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੋਠੀ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸੰਗਰੂਰ ਪਟਿਆਲਾ ਸੜਕ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ 1-1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬੈਰੀਕੇਡ ਲਾ ਕੇ ਆਵਾਜਾਈ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖ ਸਦਭਾਵਨਾ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਵਡਾਲਾ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਮਾਨ ਨੂੰ ਬਾਦਲਾਂ ਦੀ ਬੀ ਟੀਮ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਨ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਨਰੈਣੂ ਮਹੰਤਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਭਾਈ ਵਡਾਲਾ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਸੰਗਤ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ 5-6 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਲਾਪਤਾ 328 ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਨੇ ਉਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਐਸਜੀਪੀਸੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੇਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ 11 ਵਜੇ ਚੁੱਪ ਚੁਪੀਤੇ ਹੱਲਾ ਕਰਕੇ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਤਾਰਪੀੜੋ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਪੋਥੀਆਂ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਕੇ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀ, ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ, ਸਜਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਦਸਤਾਰਾਂ ਦੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਦੀ ਰਹੀ। ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਚਾੜਿਆ ਗਿਆ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਲਿਜਾ ਕੇ 90 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਬੀਬੀਆਂ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਗੁੰਡਾ ਬਿਰਤੀ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਹੰਕਾਰੀ ਬਲ ਦੇ ਨਾਲ ਧੂ ਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਟਿਆਲਾ ਜੇਲ੍ਹ, ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਨਿਵਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਦੂਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਵਡਾਲਾ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਵੀ ਜ਼ਬਤ ਕਰ ਲਏ ਗਏ, ਕਾਫੀ ਸਮਾਨ ਅਤੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਇਸ ਲਈ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਰਾਜ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਚਣ ਦੇ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਜਦੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਦੀ ਦਸਤਾਰ ਉਤਰੂਗੀ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚੁੰਨੀ ਰੁਲੂਗੀ, ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਉਤਰੂਗਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲੂਗਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲੂਗਾ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਲੋਕ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲਿਜਾਣਾ, ਕਿਹਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਤੇ ਅਜਿਹਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਅਤੇ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੇ ਮਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਨੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ, ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਮੇਤ ਪੂਰੇ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਰਗੜੇ ਲਾਏ ਨੇ।
उन्हें कैप्टन ते बादल दोवां ते घिओ खिचड़ी होने का इल्जाम भी लाया अते दावा किया कि सारे जिहड़े मुलजम हैगे ने उन्हां विरुद्ध कानूनी कार्रवाई छेती की जाऊगी। धालीवाल ने भी इल्जाम लाया कि सुखबीर बादल इस मसले दे विच झूठ बोल रहे ने क्योंकि कोई भी पुलिस अधिकारी मुख्यमंत्री जां गृह मंत्री की इजाजत तो बिना गोली चला ही नहीं सकता। पिछले दिन ही सुखबीर बादल ने कहा कि जिस दिन समन भेजे गए ने उन्हें कहा कि SDM मन भी चुकया है कि उसने अपने पद्धर से गोली चलाने के हुक्म दे दिते सन। उस वक्त CM जां डिप्टी CM जां फिर गृह मंत्री ने गोली चलाने का हुक्म नहीं दिता सी। अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल कल जलंधर दे विच किसी प्रोग्राम ते पहुंचे हुए सन जदों कोटकपुरा गोली कांड दी गल फिर छिड़ी पत्रकारां ने सवाल पुछया तो सुखबीर ने कहा कि अजिहे समन तां हजार बंदे नूं आए ने। उन्हें कहा कि कुंवर विजय प्रताप जदों सिट दे मुखी सी उदों भी उन्हां विच हिम्मत नहीं हुई कि सानू गिरफ्तार करे। यानी कि सुखबीर बादल कह रहे हैं कि कुंवर विजय प्रताप दे विच सानू गिरफ्तार करन दी हिम्मत नहीं सी। कुलदीप सिंह धालीवाल ने जिहड़ा कल बयान दिता है उसका जवाब देंदे सुखबीर बादल ने कहा कि कुलदीप धालीवाल जांच नूं प्रभावित करना चाहते हैं। उन्होंने भगवंत मान से भी निशाना ला दिता कहिंदे भगवंत मान सिर्फ नां दा ही मुख्यमंत्री है असली मुख्यमंत्री राघव चड्ढा जिसने आबकारी नीति विच लुट मचाई है। लुधियाणा दे विच टाटा ग्रुप का पहला स्टील प्लांट लगेगा मुख्यमंत्री भगवंत मान ने खुद इसकी जानकारी दिती है। मुख्यमंत्री ने टाटा ग्रुप के वफद नूं जमीन का अलॉटमेंट पत्र भी सौंप दिता है। कल चंडीगढ़ दे विच मुलाकात हुई है। जंगलात घोटाले की गल कर लिए तो विजिलेंस तो बाद हुण ईडी ने भी इस केस दे विच एंट्री मार दिती है। ईडी ने सबका कैबिनेट मंत्रियां साधु सिंह धर्मसोत और संगत सिंह गिल जियां मामले दे विच दस्तावेज मंग लए ने जिस नाल इन्हां दीआं मुश्किलां होर भी वध रहीआं ने। विजिलेंस अधिकारियों ने दस्सिया कि ईडी ने सबका जंगलात मंत्री धर्मसोत और गिलजिया के खिलाफ दर्ज FIR की कापी से तफतीश की मुकम्मल जानकारी मंगी है। ईडी वालों इस मामले में पैसों के लैन देन की जांच की जाएगी। कैप्टन सरकार में साधु सिंह धर्मसोत जंगलात मंत्री सन। कैप्टन के इस्तीफे तो बाद चन्नी सरकार वेले धर्मसोत की थान संगत सिंह गिलजिया जंगलात मंत्री बने सन। विजिलेंस का दोष है कि गिलजिया के समय भी विभाग में भ्रिष्टाचार होया सी। विजिलेंस ने संगत सिंह गिलजिया के भतीजे दलजीत सिंह गिलजिया भी इस मामले में गिरफ्तार किया होया जो इस वक्त जेल दे विच है। संयुक्त किसान मोर्चे दे विच शामिल पंजाब दी किसान जथेबंदी क्रांतिकारी किसान यूनियन दे वल्लों 30 अगस्त नूं पूरे पंजाब दे विच अजय मिश्रा टेनी दे खिलाफ अर्थी फूक मुजारे किते जाणगे। अजय मिश्रा टेनी केंद्रीय मंत्री अते लखीमपुर खीरी कतलकांड दे मुख मुलजम आशीष मिश्रा दा प्यो है। क्रांतिकारी किसान यूनियन दे प्रधान डॉक्टर दर्शनपाल दी अगवाई दे विच कल मीटिंग हुई पटियाले। उस दे विच फैसला लिया गया जिस दे मुताबिक 30 अगस्त नूं पूरे पंजाब दे विच BJP लीडरां दे घरां ते दफ्तरां दे वल रोस मुजहरे कढे जाणगे ते अर्थी फूकी जाएगी। केंद्रीय जेल पटियाला दे विच रोड रेज मामले च 1 साल की सज़ा भुगत रहे पंजाब कांग्रेस के सबका प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू दे नाल कल कांग्रेस के MP गुरजीत सिंह औजला ने मुलाकात की। उन्होंने नाल सुनील दत्ती और सुखविंदर डैनी कांग्रेस के लीडर भी पहुंचे हुए सन। करीब 2 घंटे नवजोत सिंह सिद्धू दे नाल मुलाकात हुई है। मुलाकात तो बाद पत्रकारां नाल गलबात करदिआं कांग्रेसी लीडरां ने सूबे दी आम आदमी पार्टी दी सरकार नूं करड़े हत्थी लैंदिआं कहा कि बेअदबी मामले दे विच कोई ठोस कार्रवाई इस सरकार नहीं कर सकी। बेरोजगारी ते नशिआं नूं ठल पाउण दे विच भी असफल रही है। लुधियाणा दे विच विजिलेंस दफ्तर दे बाहर कांग्रेसियां दा धरना लगातार चल रहा। हालांकि कांग्रेस इस नूं धरना नहीं दसदे। विजिलेंस दफ्तर दे अंदर ही जिहड़ी जगह है उस दे विच टेंट ला के कांग्रेसी बैठे हुए ने ते कहिंदे ने कि उह गिरफ्तार किए गए कांग्रेस के सबका मंत्री भारत भूषण आशू के समर्थन दे विच इत्थे बैठे ने। कल पंजाब कांग्रेस के प्रधान अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग भी इस धरने दे विच पहुंचे हुए सन। रोजाना उह पहुंचते ने ते कल पंजाब कांग्रेस के इंचार्ज हरीश चौधरी भी पहुंचे। हरीश चौधरी ने दावा किया कि कांग्रेस के सारे सबका मंत्री बेदाग ने। वड़िंग ने कहा कि आम आदमी पार्टी की सरकार तक किसी नूं भी फड़ के जेल दे विच बिना किसी कारण तो सुट सकती है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कल्ले भारत भूषण आशू दे नाल नहीं बल्कि सारे मंत्रियों के मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के खड़ी है। पंजाब कांग्रेस के इंचार्ज हरीश चौधरी ने दिल्ली दे विच जो आम आदमी पार्टी ते BJP दे विच खिचो तान चल रही है भूचाल पिया होया उस मसले ते भी निशाने साधे अते कहा कि आप सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल ते मुख्यमंत्री भगवंत मान की कहनी ते करनी च काफ़ी फर्क है। उन्होंने कहा कि आशू ने अपना मंत्रालय पूरी ईमानदारी नाल चलाया जिसका बच्चा बच्चा गवाह है। उन्होंने कहा कि विरोधी पार्टियां का काम ही दोष लाना हुंदा है। इस मसले दे विच साबका मंत्री भारत भूषण आशू नाल वायरल हुई ऑडियो क्लिप तो बाद चर्चा में आए बर्खास्त DSP बलविंदर सिंह सेखों ने विजिलेंस जिहड़े SSP विजिलेंस रविंद्रपाल सिंह उन्हां नूं कल मिल के साबका मंत्री खिलाफ शिकायत भी की। यानी कि बर्खास्त DSP सेखों ने भी आशू खिलाफ विजिलेंस नूं शिकायत
शिकायत दी है। विजिलेंस के दफ्तर के अंदर ही कांग्रेसी ने जोड़े धरना ला के बैठे हुए ने। जदों बर्खास्त डीएसपी उत्थे पहुंचा तो डीएसपी ने कांग्रेसी धरनाकारियों ते पंजाब कांग्रेस के प्रधान राजा वड़िंग नूं खुली चुनौती दी कि बाहर आके मेरे नाल गल कर। इस दौरान सेखों नाल आए लोगों ने कांग्रेस खिलाफ नारेबाजी भी शुरू कर दी। माहौल विगड़ता वेख के पुलिस सेखों नूं तुरंत अंदर लै गई। सेखों ने मीडिया नूं कहा कि उह साबका मंत्री भारत भूषण खिलाफ विजिलेंस नूं सबूत देण लई इत्थे आए ने। दोष लाया कि अत्तवाद वेले आशू ने काफ़ी गलत काम किए सन। गुड़ मंडी बंब धमाके च भी उसका हथ है। सेखों ने साबका मंत्री खिलाफ पंजाब च सब तो वध भ्रिष्टाचार करन दा दोष लाया। उन्हें यह भी कह के कांग्रसियों नूं धुड़कू ला दिता है कि विजिलेंस नूं ठेकेदार तो कई डायरियां मिलियां ने जिन्हां दे आधार ते कई होर कांग्रसी लीडर जेल जा सकते ने। यह भी दावा किया कि अगला नंबर ट्रांसपोर्ट मंत्री हुंदिया वड्डे घपले करन वाले राजा वड़िंग दा है। तो दावा किया कि कांग्रसी किसी होर लई नहीं बल्कि अपने बचा लई धरने ते बैठे ने। सवाल भी किया कि जिहड़े कांग्रसी लीडर ते समर्थक हुण आशू पिछे धरना दे रहे ने, साधु सिंह धर्मसोत ते संगत सिंह गिलजियां बारी ये बोले क्यों नहीं? खानदान एक जिहड़ा हैगा डकैतां दा जिन्हां ने एक सिक्खी दे विच पूरा दा पूरा कि साडी पीढ़ी खा गए। अज पुलिस अफसरां दे गलां नूं हत्थ पाउंदे आ, उन्हां नूं चोर कहिंदे आ। चोर इथे आके मत्था लाउण, मैं भी पुलिस डिपार्टमेंट नूं बिलोंग करदा। राजा वडंगिया जिहड़ा चोरां दा सरदार, इहदे ते अपणे ते जिहड़ियां बसां दीआं बाडियां दा करोड़ां रुपये नाल जाम है। इहनूं इवें गले नूं फड़ के इवें इत्थे अंदर देण वाला, ठीक है? इहदे खिलाफ इनक्वायरी खुली होई है, इहदी सैंक्शन मंगी होई है, क्योंकि इहनां दीआं सैंक्शनां लैणियां पैंदियां पहलां चोरां दीआं। आम बंदे वास्ते होर कानून है, चोरां चक्कां वास्ते होर कानून हैगा। सर अज बदले दी राजनीति कह रहे हैं, पर जदों कि इह बादलां दीआं बत्तां फड़दे सी उस वेले बदले ही गए। इहनूं उदों नहीं दसदा सी जदों इह बलविंदर सेखों वर्गियां नूं ते होर लोकां नाल धक्के करदा सीगा। अज इहनां नूं भैड़ा लगदा है, इह सब कुत्ते दे पुत कट्ठे होए। मैनूं किहदा डर नहीं लगदा, आवे बाहर दी जे हिम्मत हैगी। पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान दे वल्लों अज राष्ट्रमंडल खेडां दे जेतू पंजाबी खिडारियां दा सन्मान कीता जावेगा। इस दी जानकारी पंजाब दे खेड मंत्री गुरमीत सिंह मीतहेर ने दित्ती है। पंजाब दा नाम रोशन करन वाले 23 खिडारियों नू 9,30,00,000 रुपये दे नगद इनाम वंडे जाणगे। चंडीगढ़ दे विच होण वाले इस समारोह दे विच चांदी दा तगमा जित्तण वाले खिडारी नू 50,00,000 रुपये, कांसे दा तगमा जित्तण वाले नू 40,00,000 ते खेडां विच हिस्सा लैण वाले हर खिडारी नू 5,00,000 रुपये दी इनाम राशि दे नाल सन्मानित कीता जावेगा। पंजाब विधानसभा च विरोधी धिर दे लीडर प्रताप सिंह बाजवा ने पिछले दिनी गोबिंद सागर झील विच डुब्बण वाले बनूर दे 7 नौजवानों दे परिवारां नूं 10,10,00,000 रुपये दा मुआवजा देण दी पंजाब सरकार तों मंग कीती है। उन्होंने इस लई मुख्यमंत्री भगवंत मान नूं चिट्ठी लिखी है। UGC यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशन ने कल देश भर दीआं 21 यूनिवर्सिटियां नूं फर्जी करार दिता है। ये यूनिवर्सिटियां हुण डिग्रियां जारी नहीं कर सकदियां। दिल्ली दे विच सब तो वध 8 फर्जी यूनिवर्सिटियां ने, जिस तों बाद UP दा नंबर आउंदा है। कमिशन ने विद्यार्थियों नूं इन्हां यूनिवर्सिटियां विच दाखला ना लैण दी अपील कीती है। ये सारियां यूनिवर्सिटियां UGC एक्ट की उलंघना कर रही ने, जिन्हों की डिग्री का किसी भी विद्यार्थी नूं कोई फायदा नहीं होना। इस करके विद्यार्थी इन्हां तो दूर ही रहन, क्योंकि इन्हां नूं डिग्री देने का हुण कोई अधिकार नहीं है। इन्हां 21 यूनिवर्सिटियां दे विच दिल्ली दियां ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एंड फिजिकल हैल्थ साइंसिस, कमर्शियल यूनिवर्सिटी लिमिटेड दरियागंज, यूनाइटेड नेशनस यूनिवर्सिटी, वोकेशनल यूनिवर्सिटी ADR, सेंट्रिक जुडिशियल यूनिवर्सिटी, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड इंजीनियरिंग, विश्वकर्मा ओपन यूनिवर्सिटी फॉर सैल्फ इंप्लायमेंट और अध्यात्मक विश्वविद्यालय शामिल ने। यह सारिया दिल्ली दी यूनिवर्सिटियां ने। UP दे विच गांधी हिंदी विद्यापीठ, नैशनल यूनिवर्सिटी ऑफ इलैक्ट्रो कंपलैक्स होम्योपैथी, नेता जी सुभाष चंद्र बोस यूनिवर्सिटी, यह ओपन यूनिवर्सिटी है, ते भारतीय सिक्ख्या परिषद यूनिवर्सिटी शामिल ने। होर संस्थावां दे विच बदगानवी सरकार, वर्ल्ड ओपन यूनिवर्सिटी एजुकेशन सोसायटी कर्नाटका, केरला दी सेंट जॉन्स यूनिवर्सिटी, नागपुर दी राजा अरबेक यूनिवर्सिटी, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ अल्टरनेटिव मेडिसिन अते इंस्टीट्यूट ऑफ अल्टरनेटिव मेडिसिन एंड रिसर्च कोलकाता। इस दे नाल ही उड़ीसा दे विच नव भारत शिक्षा परिषद अते नॉर्थ उड़ीसा यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर एंड टैक्नोलॉजी, पुडुचेरी दे विच श्री बोधी अकैडमी ऑफ हायर एजुकेशन ते क्राइस्ट न्यू टेस्टामेंट डीम्ड यूनिवर्सिटी आंध्रा प्रदेश। इस सारियां 21 यूनिवर्सिटियां ने जिन्हां दे विच किसी भी विद्यार्थी नूं पढ़ाई करन लई नहीं जाना चाहिदा, इन्हां नूं डिग्री देण दा अधिकार ही नहीं है। इस सारियां फर्जी यूनिवर्सिटियां ने। बड़ी राहत दी गल है कि पंजाब दे विच अजिही कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, ना चंडीगढ़ ना हरियाणे दे विच, जिन्हां नूं फर्जी ऐलानिया गया होवे।